Good afternoon, students. I'm your English teacher. Today I'm going to explain you note making. Okay, for class 11th, this topic is a new one, but for class 12 students have already done it. Okay, so before explaining note making, I just want to tell you what the note making is. Okay, student, you have many times you have seen or heard that senior class student used to prepare notes. What the notes are? Okay, when you have when long chapter is with you, okay, and you have to prepare the main points, okay, of that chapter for recalling purpose, okay, so that you can easily recall that is somehow called the note making. So we can also say note making is advanced writing skill. ओके okay, एक बहुत बड़े चैप्टर को हम कॉपी पर नहीं लिख सकते. ओके एग्जाम टाइम पे हम बहुत पूरा चैप्टर पढ़ भी नहीं सकते. सो दैट्स वाई नोट मेकिंग इज अ वे टू रिकॉल द फुल चैप्टर इजिली, क्योंकि उसमें इन नोट मेकिंग वी हैव टू मैंशन ओनली मेन पॉइंट्स. ओके सो दिस इज द पर्पज ऑफ नोट मेकिंग, दैट हम इजिली जो है फुल चैप्टर के मेन पॉइंट्स को क्या कर सके, रिकॉल कर सके. सो नोट मेकिंग इज डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स. ओके फर्स्ट पार्ट इन विच यू हैव टू प्रिपेयर द नोट्स, एंड इन द सेकेंड पार्ट यू हैव टू प्रिपेयर द समरी ऑफ दैट नोट्स. ओके यू हैव इन द क्वेश्चन पेपर इट विल बी सेकेंड क्वेश्चन इन योर क्वेश्चन पेपर, and it will be of 8 marks. Okay, 4 marks for note making and 4 marks for summary. In question paper you will be given a long passage containing 4 to 5 paragraphs. Okay, you have to make notes of that long passage. Okay, two parts, first is note making and second is summary. In note making, for 1 mark for title, okay, 1 mark for abbreviation. Abbreviation, what is abbreviation? Is a short form of a long word. Okay, like education is there. मान लो तुम्हारे पैसेज में एजुकेशन आया तो उसका एब्रीविएशन तुम क्या बना सकते हो, EDN. गवर्नमेंट आया है तो गवर्नमेंट का GOVT. Okay, in this way you have to make the abbreviation of the long words. Okay. It will carry 1 marks and title will carry 1 marks. Sub and content of subheading and points contain 2 marks. और ये जो subheadings and points हैं, ये passage को read करके, ठीक है, वहां से तुम्हें get करने पड़ेंगे. And if we talk about the summary, okay, you have to write a short paragraph, okay, of 100 words, and it will carry 4 marks. Okay. So now I'm going to discuss the main points or how to make notes. The points, yeah, that you have to keep it in your mind while preparing the notes. So while preparing the notes, first of all, you have to read the given passage carefully. Given passage जो तुम्हें 4 to 5 paragraphs का long passage होगा, उसको बहुत अच्छे से तुम्हें क्या करना है, read करना है. And this is very important while reading. Okay, keep pencil in your hand. Okay, so that you can underline the main points, main words that will be there in the passage. Okay, so second, after reading the passage, you can get what the passage is about. Okay. पूरा पैसेज रीड करने के बाद तुम गेट कर लोगे कि ये पैसेज किसके बारे में है, क्या मेन आइडिया है. ओके देन यू हैव टू मेंशन द टाइटल. ओके रीडिंग पैसेज रीडिंग के बाद जब तुम्हें पता चल जाएगा पूरा पैसेज, मान लो तुमने पैसेज रीड किया, पैसेज इज अबाउट ग्लोबल वार्मिंग. ओके तो टाइटल क्या होगा उस पैसेज का, ग्लोबल वार्मिंग टाइटल और हेडिंग. ओके टाइटल शुड बी बेस्ड ऑन द फॉलोइंग कंसिडरेशन, मेन आइडिया ऑफ द पैसेज. ओके टाइटल किस पे बेस्ड होगा, मेन आइडिया ऑफ द पैसेज, कि पूरा पैसेज, पूरे पैसेज का मेन आइडिया क्या है, पूरा पैसेज किसके अबाउट है. सो मेन आइडिया टाइटल जो पता चल जाएगा, आफ्टर दैट राइट द टाइटल इन द मिडल ऑफ द पेज. देन थर्ड, गिव सब हेडिंग्स. आफ्टर गिविंग द टाइटल यू हैव टू प्रिपेयर द सब हेडिंग्स ऑफ द
पैसेज, मान लो 2-3 पैराग्राफ्स है, ओके, फर्स्ट टू पैराग्राफ्स, फर्स्ट पैराग्राफ में बात हो गई ग्लोबल वार्मिंग की, सेकंड जो है, सेकंड और थर्ड पैराग्राफ कॉजेज के बारे में, कि ग्लोबल वार्मिंग के कॉजेज क्या है उसके बारे में बात कर रही है, ओके, सो तुम कॉजेज जो है उसका सब हेडिंग दे सकते हो, कॉजेज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, ओके, सो While preparing the subheading, keep in your mind that how main idea is presented and developed. Okay, ये बात ध्यान में रखनी है कि main idea को present और develop कैसे किया जाए. Okay, so according ये जो तुम्हारे सब हेडिंग्स होंगे ये according to the paragraphs of the passage होंगे. Passage के paragraphs किस regarding है उसको अंडरलाइन करने के, अंडरलाइन करके तुम्हें पता चल जाएगा कि main points क्या है. Okay, किस पैराग्राफ में कॉजेस की बात हुई है, ओके, रेमेडीज की बात हुई है, देन यू कैन इजिली राइट डाउन द सब हेडिंग ऑफ द गिवन पैसेज. आफ्टर दैट पॉइंट्स, सब हेडिंग्स के बाद यू हैव टू मेंशन, आफ्टर सब हेडिंग यू हैव टू, अंडर सब हेडिंग यू हैव टू मेंशन द पॉइंट्स. ओके, कॉजेज हैं, मान लो कॉजेज हमारा सब हेडिंग है, तो कॉजेज क्या है ग्लोबल वार्मिंग के, तुम उसको पॉइंट्स में डिस्कस करोगे, पॉइंट्स के पॉइंट्स लिखोगे उनके. ओके, ऑल सब हेडिंग शुड बी एट अ यूनिफॉर्म डिस्टेंस फ्रॉम द मार्जिन. ओके, ये जब मैं आपको फॉर्मेट के बारे में, फॉर्मेट आपके साथ डिस्कस करूंगी, एट दैट टाइम आई विल टेल यू कि सब हेडिंग्स कहाँ मेंशन करने हैं और पॉइंट्स मार्जिन से कितने डिस्टेंस पे मेंशन करने हैं. ओके, आफ्टर दैट Use only phrases, do not write complete sentences. This is very important in note making. Whenever you are preparing notes, जब भी तुमने अपने सब हेडिंग्स के अंडर पॉइंट्स, सब पॉइंट्स लिखने हैं, तो यहां तुमने कंप्लीट सेंटेंसेस नहीं लिखने, यूज ओनली फ्रेजेस, शॉर्ट शॉर्ट फ्रेजेस को ही यूज करना है. ओके, एब्रीविएशंस शुड बी यूज. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट विल कैरी वन मार्क, सो एब्रीविएशन यूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है. और मिनिमम 4-5 एब्रीविएशन तुम यूज करोगे, 4 से कम एब्रीविएशन यूज नहीं करोगे. एब्रीविएशंस बनाते हुए यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट स्टैंडर्ड एब्रीविएशंस एंड सिंबल्स कैन बी यूज्ड. ओके, लाइक यूपी, यूएसए, यूके सिंबल्स, पॉजिटिव, नेगेटिव, इस तरह की जो है एब्रीविएशंस तुम यूज कर सकते हो जो कि स्टैंडर्ड एब्रीविएशन है. यू कैन ऑल्सो मेक योर ओन एब्रीविएशन बाय कीपिंग द मेन साउंड ऑफ द वर्ड्स. अपनी खुद की एब्रीविएशन भी बना सकते हो, बस उस साउंड को माइंड में रखना है. जैसे एजुकेशन के लिए EDN बना सकते हो, प्रोग्राम के लिए, मतलब साउंड को, सफिक्सेस, कुछ एक वर्ड काफी लॉन्ग वर्ड है तो उसके सफिक्सेस और प्रीफिक्सेस को एड करके तुम एब्रीविएशन क्रिएट कर सकते हो. ओके, सो You should not abbreviate every word. Okay, there's no need to use abbreviation of every word. Passage में बहुत सारे words होंगे. Okay, only relevant words या जिनका तुम्हें use करना है, जो बहुत ही long है, ऐसे words को ही abbreviate किया जाएगा. One abbreviation in one point. One point में only one abbreviation ही use होगा. Title should not be abbreviated. टाइटल को एब्रीविएट नहीं करोगे. ओके, टाइटल में फुल स्पेलिंग्स रहेंगे, शॉर्ट फॉर्म नहीं होगा. यू मे यूज एब्रीविएशन इन सब हेडिंग्स एंड पॉइंट्स. एब्रीविएशन कहाँ यूज कर सकते हैं हम, सब हेडिंग्स एंड पॉइंट्स में. नाउ आई विल शो यू द फॉर्मेट ऑफ द नोट मेकिंग. दिस इज द फॉर्मेट ऑफ द नोट मेकिंग इन विच फर्स्टली यू हैव टू मेंशन द टाइटल इन द सेंटर ऑफ द पेज, आफ्टर दैट सब हेडिंग. ओके, एंड मार्जिन के प्रॉपर डिस्टेंस पे यू हैव टू मेंशन द पॉइंट्स. सब पॉइंट्स को भी जो है प्रॉपर डिस्टेंस पे ही मेंशन करोगे. ओके, नाउ हियर यू हैव टू कीप इट इन योर माइंड दैट नंबरिंग, इंडेंटिंग के टाइम नंबरिंग को माइंड में रखना है. सब हेडिंग के टाइम फर्स्ट सब हेडिंग दे रहे हो तो उनके अंडर पॉइंट का जो नंबरिंग होगा 1.1, 1.2, 1.3, इस तरह के पॉइंट्स 3-4 पॉइंट्स मेंशन कर सकते हो. ओके, एंड सब पॉइंट्स अगर मेंशन कर रहे हो, मान लो 1.3 का है तो 1.3.1, 1.3.2, अगर 1.2 का सब पॉइंट्स है तो उसे 1.2 के नीचे ही मेंशन करोगे, 1.2.1 प्रॉपर मार्जिन पे, डिस्टेंस पे, सॉरी 1.2.1, 1.2.2, इन दिस वे. ओके, सेकंड सब हेडिंग, देन पॉइंट्स. ओके, सब पॉइंट्स भी मेंशन कर सकते हो. देखो 2 है तो 2.1, 2.2, 2.3, सब पॉइंट्स अगर 2.3 के हैं तो 2.3.1, 2.3.2, इस तरह से सब हेडिंग्स जो है, सब हेडिंग्स के अंडर पॉइंट्स एंड सब पॉइंट्स मेंशन करोगे.
आफ्टर दैट थर्ड सब हेडिंग प्रॉपर जो है इस वे से पॉइंट्स सब पॉइंट्स मेंशन करोगे. ओके, यू कैन यूज और राइट 3 to 4 सब हेडिंग. ओके, आफ्टर दैट की टू एब्रीविएशन और एब्रीविएशन हेयर यू हैव टू मेंशन द एब्रीविएशन. मिनिमम 4 to 5 एब्रीविएशन यू कैन यूज. ओके, वाइल प्रिपेयरिंग द नोट मेकिंग. नाउ कम टू द समरी. इन समरी, ओके, यू हैव टू कीप इट इन योर माइंड दैट समरी विल बी शॉर्ट. ओके, बहुत ज़्यादा पैसेज नो डाउट लंबा होता है, लेकिन उसका समरी जो है हम बहुत ही प्रिसाइजली, बहुत ही शॉर्टली लिखेंगे. ओके, ओनली इन 100 words. ओके, नाउ इन समरी यू हैव टू राइट कंप्लीट सेंटेंसेस. यहाँ फ्रेजेस यूज नहीं होंगे, यहाँ कंप्लीट सेंटेंसेस यूज होंगे. ओके, एब्रीविएशंस आर नॉट यूज इन द समरी. समरी में एब्रीविएशन यूज नहीं करोगे. सबसे अच्छा समरी राइट डाउन का वे है कि अपने जितने भी तुमने सब हेडिंग्स पॉइंट्स एंड सब पॉइंट्स लिखे हैं उनको ज्वाइन करके तुम अपनी समरी जो है राइट डाउन कर सकते हो. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट नोट मेकिंग. आई होप इट विल बी क्लियर टू यू. ओके, सो थैंक यू स्टूडेंट, हैव अ नाइस डे, गुड लक.